And welcome back to my YouTube channel, and in this video we are going to continue our fourth chapter of history, that is Vedic period. This debate began in the 16th century. Till then the concept of the Aryans was not known. In the 16th century the European academics became aware of the similarities between the Sanskrit and the Latin Greek languages. It resulted into the notion of Indo-European language family, which gave momentum to the search of mother language from which developed the Indo-European languages. So जो basically जो European scholars जो थे उनको उन्होंने एक similarity notice की संस्कृत और लैटिन ग्रीक languages के बीच में, which gave birth to the mother language which from which developed Indo-European languages. So उससे Indo-European languages form हुई. And it further led to the development of branch of linguistic known as philology. Philology is often people confuse with philology and etymology. These two are different things. So philology is a discipline which traces the etymological history and meaning of words. Philology is a discipline, मतलब वो एक branch of knowledge है जो कि एक structure या उसका हिस्टोरिकल रिलेशन कुछ लैंग्वेजेस के साथ और वो अभी उसके प्रेजेंट सिनेरियो में क्या है, वो सब इस फिलोलॉजी वो ब्रांच इस चीज़ों से डील करती है. एट अबाउट द सेम टाइम यूरोपियन स्कॉलर्स हैड ऑल्सो डेवलप्ड इंटरेस्ट इन द एंशंट लिटरेचर. As a result of this interest, Asiatic Society of Bengal was established by Sir William Johns in 1784. This period saw the beginning of compiling and translating Sanskrit text in European languages. Also, systematic research in the field of Vedic literature and archaeological cultures had gained academic importance. सो तभी जो यूरोपियन स्कॉलर्स थे उनको जो भी इंडियन लैंग्वेजेस इंडियन लिटरेचर था एंशंट इंडियन लिटरेचर, तो उसमें इंटरेस्ट डेवलप हुआ. तो इस वजह से जो सर विलियम जॉन्स है उन्होंने 1784 में एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल इस्टेब्लिश किया. तो ये जो पीरियड था उसमें इसमें जो भी टेक्स्ट है संस्कृत के वो यूरोपियन लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट किए गए थे. उसका मतलब वो स्टार्ट हुआ था ट्रांसलेटिंग संस्कृत टेक्स्ट इनटू द यूरोपियन लैंग्वेजेस. ऑल्सो सिस्टमैटिक रिसर्च इन द फील्ड ऑफ वैदिक लिटरेचर एंड आर्कियोलॉजी कल्चर्स हैड गेन इम्पॉर्टेंस. तो ये दो फील्ड में बहुत रिसर्च होना शुरू हो गया और उसको एकेडमिक इम्पॉर्टेंस भी मिल गई. On the basis of the research in these two fields, notions like authors of the Vedic civilization came from the West. They brought the knowledge of horses and speedy chariots. Having spoked wheels as well as the science of mounted archery got deeply rooted among the academics. In brief, it was believed that the techniques of Vedic warfare was superior to that of the Harappans, who stayed in fortified cities. Also, it was supposed that the Harappans were the enemies of the Vedic people, mentioned as Dasiyus in the Vedic literature. So, ये दो चीज़ों के basis पे जो archaeological culture और Vedic literature के basis पे जो authors थे authors of Vedic civilization के, वो west से आए थे और उन्होंने हॉर्सेस का स्पीडी चैरियट स्पोक्ड हैविंग स्पोक्ड व्हील्स और जो भी साइंस है धनुष एंड ऑल वो आर्करी के पीछे वो सब उन्होंने बताया था. तो इन ब्रीफ इट वाज बिलीव दैट द टेक्निक ऑफ वैदिक वॉरफेयर वाज सुपीरियर. तो वैदिक पीपल्स बेसिकली ये अभी तक पता नहीं कि वैदिक पीपल्स आर इंडियंस या फिर वो कहीं से आए थे, तो उस पर अभी भी डिबेट चालू है. तो ये माना जाता है कि जो वैदिक वॉरफेयर के टेक्निक्स थे वो जो हरप्पन्स थे या यहाँ के उनसे भी सुपीरियर थे. हरप्पन्स वर स्टेइंग इन फोर्टिफाइड सिटीज, मतलब एक वेल प्लान्ड और प्रोटेक्टेड ऐसी सिटीज़ रहती थी हरप्पास की, उनसे भी उनकी जो टेक्निक्स थी वैदिक पीपल की वो बहुत सुपीरियर थी. ऑल्सो इट वॉज सपोज दैट द हरप्पन्स वर द एनिमीज, और
हरप्पन्स जो थे वो वैदिक पीपल के एनिमीज थे, और इसीलिए जो वैदिक लिटरेचर अभी हम लोगों को मिला, मतलब जो है हमारे पास, जैसे कि यजुर्वेदा, जो वेदाज है, यजुर्वेदा, सामवेदा, ऋग्वेदा, अथर्ववेदा, तो उनमें ये हरप्पन्स जो है उनको एज अ दासयु मेंशन किया है वैदिक लिटरेचर में। द आर्कियोलॉजिकल रिसर्च हैज नाउ प्रूव दैट द ओरिजिन, स्प्रेड एंड डिक्लाइन ऑफ द हरप्पन सिविलाइजेशन टुक प्लेस मेनली इन सम पार्ट्स ऑफ अफगानिस्तान, बलूचिस्तान एंड ईरान, एज वेल एज इन पंजाब, हरियाणा, राजस्थान एंड गुजरात। द जोग्राफिक रीजन डिस्क्राइब्ड इन द वैदिक लिटरेचर कॉन्कर्स विद इट। हाउएवर, देर इज नो अग्रीमेंट अमंग द स्कॉलर्स अबाउट द क्रोनोलॉजी ऑफ द वैदिक आर्यंस। देयरफॉर, इन स्पाइट ऑफ नंबर ऑफ एकेडमिक डिक्लेरेशंस, नथिंग कंक्लूसिव कैन बी सेड अबाउट द इंटर रिलेशनशिप बिटवीन द वैदिक एंड द हरप्पन कल्चर। सो आर्कियोलॉजिकल रिसर्च में से जितने भी प्रूफ मिले हैं तो उससे इतना समझा कि ये जो भी पार्ट्स है अफगानिस्तान, बलूचिस्तान और जो मेंशन किए हुए, तो उतने रीजन में ही हरप्पन सिविलाइजेशन पहले स्टार्ट हुआ, फिर वो स्प्रेड होते गया रीजन्स जो भी बाजू में है, और उसके बाद वो डिक्लाइन हुआ। और ये जो यही सेम रीजन्स है वो वैदिक लिटरेचर में हम लोगों को प्रूफ से पता चलता है कि हरप्पन सिविलाइजेशन यहाँ पे था, और वैदिक लिटरेचर में भी इसका मेंशन है। इसका मतलब कि जो वैदिक लोग थे, वैदिक आर्यंस जो थे, उन्होंने वो रीजन कॉन्कर किया था बाद में। सो हवेवर, देर इज नो अग्रीमेंट अमंग द स्कॉलर्स अबाउट द क्रोनोलॉजी ऑफ द वैदिक आर्यंस। तो वैदिक आर्यंस मतलब क्रोनोलॉजी उनके, मतलब जो टाइम में वो थे वैदिक आर्यंस, तो उनका अभी तक डिबेट है, वो चालू है। इसीलिए कोई कंक्लूजन इंटर रिलेशनशिप हरप्पन्स और आर्यंस के बीच हम लोग अभी तक कंक्लूड नहीं कर पाए। क्रोनोलॉजिकली मच्योर अर्बन हरप्पन फेज वॉज अर्लियर। मैनी स्कॉलर्स आर इंक्लाइन टू एक्सेप्ट दैट सक्सीडिंग लेट हरप्पन कल्चर वॉज इक्विवेलेंट टू द वैदिक कल्चर। सो कुछ स्कॉलर्स दे आर सेइंग दैट कि जो मच्योर हरप्पन फेज था क्रोनोलॉजिकली वो बहुत पहले था, बट जो लेट हरप्पन फेज है या फिर सक्सीडिंग हरप्पन जो उसके बाद आता है, अर्बन हरप्पन फेज के बाद जो आता है लेट हरप्पन फेज, वो वैदिक कल्चर से थोड़ा इक्विवेलेंट था। सो नेक्स्ट, द सरस्वती, घाघर, हाकरा टू द ईस्ट, सिंधु टू द वेस्ट एंड द फाइव रिवर्स ऑफ पंजाब, शतद्रु दैट इज सतलज, विपाशा, बियास, अस्किनी, चिनाब, परशुनी, रवि एंड वितस्ता, झेलम, टुगेदर कंप्राइज द रीजन नोन एज सप्त सिंधु। बिसाइड दीज रिवर्स मैंशनड इन द वैदिक लिटरेचर आर कुबा, काबुल, गोमती, गोमाल, सुवस्तु, स्वात एक्सेट्रा। वैदिक पीपल कॉल द रीजन एनरिच बाई दीज रिवर्स एज द गॉड्स कंट्री दैट इज देव निर्मित देश। हवेवर, देर इज नो मैंशन ऑफ द रीजन ऑफ देयर ओरिजिन इफ दे हैड अराइव्ड इन इंडिया फ्रॉम आउटसाइड। सो बेसिकली जो पंजाब है उसका नाम ही वो रीज पंजाब का इस्म रिवर्स के ऊपर से पड़ा, जैसे कि पंज मतलब पांच एंड आब इज रिवर मतलब पानी, वाटर। तो पंजाब मतलब वो जगह, वो रीजन जहाँ पे पांच रिवर्स बहती है, नेमली झेलम, चेनाब, रवि, सतलज एंड बियास। और ये सभी मतलब इंडस की जो ट्रिब्यूटरी है, सतलज इज वन ऑफ द बिगेस्ट ट्रिब्यूटरीज ऑफ इंडस। इंडस को हम लोग मतलब लोकल नेम उसका सिंधु भी बोलते हैं इंडस को। तो सरस्वती जो रिवर है वो इससे सिंधु वेस्ट से, और उसकी और ये पंजाब के पांच रिवर्स, तो ये मिलके सात रिवर्स वो रीजन को सप्त सिंधु इसीलिए नाम दिया गया है बिकॉज ऑफ दिस सेवन रिवर्स। एंड बिसाइड दिस ये जो गोमती, ये काबुल, गोमल और स्वात, ये जो इनका भी रिवर्स है, इनका भी मेंशन वैदिक लिटरेचर में किया गया है। और वैदिक पीपल जो है इसको एज अ गॉड्स कंट्री दैट इज द देव निर्मित देश, जैसे गॉड भगवान ने बनाया देश वगैरह, ऐसे उनको बोला जाता है वो रीजन को, बिकॉज
वो इतना एनरिच थे, इतने रिवर्स है, तो ऑफ कोर्स वो लैंड बहुत फर्टाइल होगी, उसमें कल्टीवेशन भी बहुत अच्छा होगा, इसलिए वो बहुत एक एनरिच्ड सा रीजन था. सो हावेवर देर इज़ नो मेंशन ऑफ द रीजन ऑफ देयर ओरिजिन इफ दे हैड अराइव्ड इन इंडिया फ्रॉम आउटसाइड. ये वैदिक जो लोग हैं उन्होंने उनके ओरिजिन के बारे में कुछ मेंशन नहीं किया है लिटरेचर में, तो ये नहीं पता है कि ये इंडिया के ही है कि ये बाहर से आए हैं. सो सम स्कॉलर्स बिलीव दैट द वैदिक आर्यंस हैड स्टेड इन द रीजन ऑफ सप्त सिंधु फ्रॉम द बिगिनिंग. नाउ मेनी स्कॉलर्स आर सर्चिंग फॉर द आंसर टू द क्वेश्चन वेदर द हरप्पन्स एंड द वैदिक्स वर वन और एंड द सेम. अपेरेंटली नो फाइनल आंसर हैड बीन फाउंड येट. द आंसर मे बी फाउंड इन रिसर्चर्स कुड डेसिफर द हरप्पन स्क्रिप्ट. सो कुछ स्कॉलर्स जो है बोलते हैं कि वैदिक आर्यंस हैड स्टेड इन द रीजन जो सप्त सिंधु के हैं वो बहुत पहले से ही रहते, तो कुछ बोलते हैं उसके अभी तक आंसर ढूंढ रहे, तो कुछ बोलते हैं कि हरप्पन्स और वैदिक अगर सेम क्या सेम ही होंगे, तो इसका आंसर अभी तक फाइनल आंसर कुछ मिला नहीं. जब जब जो आर्कियोलॉजिस्ट है वगैरह वो स्कॉलर्स जब डेसिफर कर लेंगे हरप्पन स्क्रिप्ट, तो शायद इसका आंसर हम लोग निकाल सकते हैं.